हेलो, देखिए। हाय गैस, कैसे हो? जिसको चिकन चावल खाना है जल्दी जल्दी आ जाओ और कमेंट में बताओ हमारा चिकन कैसा बना है। हम अभी दिखा रहे हैं आप लोग को, ठीक है? आज का रेसिपी देखिए, और आप लोग बताइएगा ज़रूर जो कैसा लगा चिकन हमारा, ठीक है? और ये रहा चावल बन के रेडी। आप लोग देख सकते हैं, जिसको खाना है वो लोग आ जाइए और चिकन चावल को आनंद लीजिए। और कमेंट में बताइएगा ज़रूर, ठीक है, जो कैसा लगा और किस किस को खाना है वो भी बताइएगा। वो आ जाएगा, बाय। आ जाइएगा, लेकिन कमेंट करके आइएगा।